गाइस, आज का हमारा जो टॉपिक है वो ये है कि कफ कोल्ड क्यों होता है। सिंपल टिप्स। फर्स्ट पॉइंट है गर्म पानी या अदरक वाली चाय दिन में 2 से 3 बार। एंड सेकेंड पॉइंट है भाप, स्टीम लेने से नोज एंड चेस्ट क्लियर होता है। थर्ड पॉइंट है हल्दी वाला दूध, जिससे इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है। एंड ठंडी चीजें आपको अवॉइड करनी है, जैसे आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक एंड डस्ट, स्मोक भी अवॉइड करनी है। अगर 5 to 7 डेज से ज़्यादा आपको फीवर या खांसी हो रही है तो आप डॉक्टर से मिलें एंड डेली हेल्थ टिप्स के लिए फॉलो करें।